नमस्कार, स्वागत है आपका एसपी बाबा की आवाज़ में। हम अपने दर्शकों से एक अपील करना चाहते हैं। हमारी अपील ये है कि आपके हर दुख दर्द कुल सारी परेशानियों को हम अपने यूट्यूब चैनल एसके बाबा की आवाज़ के माध्यम से अक्सर दिखाते रहते हैं। किसी भी वर्ग की बात हो, युवा बुजुर्ग की बात हो, माताएं बहनें की बात हो या किसी भी परेशान व्यक्ति की बात हो, उसको हम अपने हिसाब से शासन प्रशासन को अवगत कराते हैं और लोगों का जो है निदान भी होता है। हम चाहते हैं कि हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, जिससे अगला वीडियो आपको मिल सके और हम आपकी सेवा में 24 घंटे हाजिर हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।